नमस्ते, आई एम जेवियन इंदू फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी. इन प्रीवियस सेशन एज आई हैड डिस्कस्ड अ रोबोटिक सिस्टम एंड द कंपोनेंट्स ऑफ अ रोबोटिक सिस्टम. टुडे आई विल डिस्कस अबाउट कनेक्टिविटी और डिग्री ऑफ फ्रीडम ऑफ अ जॉइंट. फर्स्टली सी द वॉट इज़ द डिग्री ऑफ फ्रीडम और कनेक्टिविटी. It indicates the number of rigid bodies that can be connected to a fixed rigid body through the said joint. The first joint is revolute joint. This is the diagram of revolute joint. In this, IJ is the input link, JK is the output link, and this is the joint axis. This is the axis about which we are taking the rotation. DJ is the fixed offset and fixed quantity. AIJ is the unit vector and AJK is also the unit vector. Revolute joint is denoted by capital R. This particular output link JK can only rotate with respect to input link in this particular direction. This rotation is given by the theta J. Theta J is a variable, so theta J is known as the joint angle. Therefore, the degree of freedom of the revolute joint will be 1. Next joint is the prismatic joint. In this, input link is the IJ, output link is the JK, theta J is the fixed angle and DJ is the variable offset. AIJ is the unit vector and AJK is also the unit vector. It can move up and down. Therefore, it has 1 degree of freedom. The prismatic joint is denoted by the capital P. Next joint is the cylindrical joint. Cylindrical joint is denoted by the capital C. With the help of this cylindrical joint, we can rotate right and left, and we can slide up and down. Therefore, it has 2 degree of freedom. Next joint is the hook joint or universal joint. In this, input link is the IJ and output link is the KL. This is the axis of first revolute joint and this is the axis of second revolute joint. Hook joint or universal joint is denoted by capital U. It is the combination of two rotary joints. Here we are going to combine two such revolute joints. In this, the output will have 2 degrees of freedom. Next joint is ball and socket joint or spherical joint. It is denoted by capital S dash. The first diagram is showing the spherical joint. In this diagram, it has two links. Input link is the IJ and output link is the JK. In this, output link is the KJ. Input link के जो coordinates हैं वो हैं X1, Y1 and Z1 and output link के जो coordinates हैं वो हैं X2, Y2 and Z2. अगर हमें input link IJ से output link KJ पर जाना है तो हमें कितने rotations की requirement होगी उसके लिए देखते हैं. देखिए, सबसे पहले हम लोगों ने कंसिडर कर लिया कि जो इनपुट लिंक की कोऑर्डिनेट्स हैं X1, Y1, Z1 वो ओरिजिनल यूनिवर्सल जो कोऑर्डिनेट सिस्टम है उसकी कोऑर्डिनेट्स के ऊपर है उनकी पोजीशन. तो X के ऊपर क्या है X1, Y के ऊपर है Y1, Z के ऊपर क्या है Z1. अब सबसे पहले अगर हम लोग Z को अल्फा एंगल से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर रोटेट कराते हैं तो जो न्यू पोजीशन होगी X1 की उसे हम लोगों ने डिनोट किया है X1 डैश से
और जो न्यू पोजीशन होगी वाई वन की उसको हम लोगों ने डिनोट किया है वाई वन डेज से, और जो जेड वन डेज है वो उसकी पोजीशन सेम ही रहेगी जो पोजीशन जेड वन की थी। अब नेक्स्ट स्टेप के अंदर जब हम लोग एक्स को बीटा एंगल से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर मूव कराते हैं तो उस कंडीशन के अंदर जो एक्स वन डेज होगा उस वो शिफ्ट हो गए, उसकी पोजीशन हो जाएगी एक्स वन डबल डेज। वाई वन डेज की जो पोजीशन होगी शिफ्ट होने के बाद में वो हो जाएगी वाई वन डबल डेज, एंड जेड वन डेज की जो पोजीशन है वो जेड वन डेज से शिफ्ट होके हो जाएगी जेड वन डबल डेज। अब नेक्स्ट स्टेप के अंदर जब हम लोग वाई को गामा एंगल से रोटेट कराते हैं तो उस कंडीशन के अंदर जो एक्स वन डबल डैश जो होगा उसकी न्यू पोजीशन हो जाएगी शिफ्ट होने के बाद में एक्स वन ट्रिपल डैश, जो वाई वन डबल डैश था उसकी पोजीशन शिफ्ट होने के बाद में हो जाएगी वाई वन ट्रिपल डैश, एंड जो जेड वन डबल डैश था उसकी जो न्यू पोजीशन हो जाएगी जेड वन ट्रिपल डैश। तो यहाँ पर एक्स वन ट्रिपल डैश, वाई वन ट्रिपल डैश, जेड वन ट्रिपल डैश ये और कुछ नहीं है, एक्स वन ट्रिपल डैश क्या है एक्स टू। अगर हम लोग इसको फर्स्ट वाला डायग्राम से कंपेयर कराते हैं, देखिए एक्स टू जो जिसमें हम लोगों ने बोल एंड सॉकेट जो स्पेरिकल जॉइंट है उसके अंदर जो एक्स टू है उसकी पोजीशन क्या है एक्स वन ट्रिपल डैश की जगह ही है, और जो वाई टू है उसकी पोजीशन क्या है वाई वन ट्रिपल डैश की जगह ही है, और जो जेड वन है उसकी पोजीशन कहाँ है जेड वन ट्रिपल डैश की जगह ही है। तो जो Z2 है उसकी पोजीशन भी कहीं है कहाँ है जहाँ Z1 ट्रिपल डैश की पोजीशन है। तो इट मींस X1 ट्रिपल डैश इज इक्वल टू क्या X2, Y1 ट्रिपल डैश इज इक्वल टू क्या Y2, एंड Z1 ट्रिपल डैश इज इक्वल टू क्या Z2। दिस टाइप ऑफ जॉइंट्स ओनली यूज इन पैरेलल मैनिपुलेटर नॉट इन सीरियल मैनिपुलेटर, देयरफॉर द डिग्री ऑफ फ्रीडम ऑफ द बॉल एंड सॉकेट जॉइंट और स्फेरिकल जॉइंट विल बी 3। नेक्स्ट टॉपिक इज रिप्रेजेंटेशन ऑफ द जॉइंट्स, हियर द रेवोल्यूट जॉइंट कैन रिप्रेजेंट थ्रू द टू सिंबल्स, प्रिज्मेटिक जॉइंट हैज ऑल्सो टू सिंबल्स, सिलेंड्रिकल जॉइंट कैन रिप्रेजेंट बाय दिस सिंबल, एंड स्फेरिकल जॉइंट इज ऑल्सो रिप्रेजेंटेड बाय द वन सिंबल, हुक जॉइंट इज ऑल्सो रिप्रेजेंटेड बाय द वन सिंबल। नेक्स्ट इज दिस इज द सिंबल ऑफ ट्विस्टिंग जॉइंट। नेक्स्ट इज द किनेमेटिक डायग्राम। किनेमेटिक डायग्राम जो है वो हम लोगों ने अभी तक जितने भी जॉइंट्स देखे हैं उन जॉइंट्स की सिंबल्स की हेल्प से बनाए। विद द हेल्प ऑफ किनेमेटिक डायग्राम वी कैन रिप्रेजेंट अ कॉम्प्लेक्स रोबोटिक सिस्टम विद द हेल्प ऑफ फ्यू सिंबल्स। सो आई होप आज का जो सेशन था डिग्री ऑफ फ्रीडम्स पे, जॉइंट्स की डिग्री ऑफ फ्रीडम्स पे, आई होप आपको समझ में आया होगा। सो दिस सेशन पावर्ड बाय डिजिटल वर्जन 2.0 ज्योति विद्यापीठ विमेंस यूनिवर्सिटी। आई होप यू आर सेटिस्फाइड विद माय डिजिटल सेशन। इफ़ यू हैव एनी क्वेरी प्लीज़ मेंशन इन कमेंट बॉक्स, आई विल रिजॉल्व इट। थैंक यू।